हेलो गाइस। तो आज हम बेसिक्स ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेटर समझेंगे। इसमें हम वेंटिलेटर की सारी बेसिक सेटिंग्स और पेशेंट वेंटिलेटर को पावर सप्लाई और एयर सप्लाई सारे जो है बेसिक कॉन्सेप्ट हम समझेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि वेंटिलेटर है क्या। तो वेंटिलेटर इज़ अ मैकेनिकल डिवाइस विच इज़ यूज्ड डिलीवर गैस मिक्सचर एयर एंड ऑक्सीजन। यानी जो वेंटिलेटर एक ऐसी डिवाइस है जो यूज़ किया जाता है ऑक्सीजन के और एयर के मिक्सचर को प्रोवाइड करता है वेंटिलेटर पेशेंट को, और लंग्स पे अप्लाई करता है प्रेशर डायरेक्टली टू एयरवे। यानी हम पेशेंट को वेंटिलेटर के थ्रू पेशेंट को इंट्यूबेट करके ईटी के थ्रू हम पेशेंट को एयर और ऑक्सीजन का मिक्सर देते हैं। और ये एक ऐसी डिवाइस है ऑटोमेटिकली पेशेंट की जो ब्रीदिंग रेट हम जैसे सेट करते हैं वेंटिलेटर में वो प्रॉपर अकॉर्डिंग टू टाइम वो देता रहता है। तो इस तरह से जो वेंटिलेटर है वो काम करता है। तो बेसिक स्ट्रक्चर यानी बेसिक फंक्शंस क्या होते हैं वेंटिलेटर के वो समझ लेते हैं। तो वेंटिलेटर में एक ब्लेंडर होता है। तो ब्लेंडर जो मिक्स करता है एयर को, ऑक्सीजन को और एयर को, और प्रोवाइड करते हैं हम FiO2। जैसे कि हमने पेशेंट को FiO2 सेट की, जैसे कि इन्वायरमेंट में 21% FiO2 होती है, ऑक्सीजन होती है, और हमको अगर उसको बढ़ाकर 30% करना है, 35% करना है, 40% करना है अकॉर्डिंग टू पेशेंट कंडीशन, तो हम वो कर सकते हैं ऑक्सीजन को मिक्स करके। हम उसकी जो है क्वांटिटी उसमें बढ़ा सकते हैं, परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन हम उसमें बढ़ा सकते हैं ब्लेंडर की हेल्प से। तो ब्लेंडर का काम होता है कि ऑक्सीजन को मिक्स करना और एयर को, ऑक्सीजन को और एयर को दोनों को मिक्स करना। तो ये मिक्सचर जब तैयार हो जाता है तो ये मिक्सचर जाता है ह्यूमिडिफायर में। तो द मिक्सचर ऑफ गैसेस इज ह्यूमिडिफाइड एंड वार्म्ड इन ह्यूमिडिफायर। यानी ये ह्यूमिडिफायर में जाता है और इस मिक्सचर को, ऑक्सीजन के और एयर के मिक्सचर को वार्म करता है ह्यूमिडिफायर। और ह्यूमिडिफायर में अगर ये वार्म हो जाती है, वार्म होने के बाद फिर ह्यूमिडिफाइड जो गैस है वो डिलीवर होती है पेशेंट का जो सर्किट होता है वेंटिलेटर का, इंस्पायरेटरी लिम्ब में उसके जो है डिलीवर हो जाती है और वेंटिलेटर के सर्किट में चली जाती है। और वेंटिलेटर के सर्किट में जाके फिर वेंटिलेटर उसको पेशेंट को कंटिन्यू ब्रीथ देता है। तो इस तरह से ये काम करता है। तो दिस मिक्सचर ऑफ गैसेस डिलीवर इनटू द लंग ऑफ पेशेंट। यानी जो मिक्सचर तैयार हुआ है ह्यूमिडिफायर होकर, जो प्रॉपर ऑक्सीजन और एयर का मिक्सचर तैयार होने के बाद, ह्यूमिडिफाइड होने के बाद, ये पेशेंट को दे दी जाती है वेंटिलेटर के द्वारा। तो वेंटिलेटर का एक बेसिक स्ट्रक्चर हमने बनाया है, इसको हम समझते हैं। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि वेंटिलेटर के लिए दो लाइन बहुत ज़रूरी हैं जो होनी चाहिए, ऑक्सीजन की और एयर की। यानी कंप्रेस्ड एयर चाहिए, इसका प्रेशर 50 PSI होना चाहिए, और ऑक्सीजन चाहिए जिसका प्रेशर 50 PSI। यानी दोनों का जो प्रेशर है 50 PSI होना चाहिए, पाउंड पर स्क्वायर इंच इसका जो है फुल फॉर्म होती है PSI की। तो ये हमने वेंटिलेटर लिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या होगा, एयर का और ऑक्सीजन का मिक्सर होगा, और यहाँ पे हमने एक फ्लो रेगुलेटर लगाया हुआ है जो हम कितने फ्लो में हमको ऑक्सीजन देनी है, 6 का फ्लो रखना है, 7 का फ्लो रखना है या 8 का फ्लो रखना है, तो कितना फ्लो हमको ऑक्सीजन का और एयर का जो मिक्सर बनाया है उसका कितना फ्लो रखना है, तो वो हम इसमें फ्लो को रेगुलेट करते हैं। और प्रेशर को रेगुलेट करने वाले वॉल्व लगा होता है यहाँ पे, तो हम यहाँ से प्रेशर को रेगुलेट कर सकते हैं। और अगर हमने इसमें फिर सर्किट जोड़ते हैं, जैसे कि हमने इसमें सर्किट जोड़ा, तो सर्किट हमने इसमें जोड़ा और सर्किट हमने फिर यहाँ से ह्यूमिडिफायर को जोड़ा। यानी इंस्पायरेटरी लिम्ब से हमने वेंटिलेटर के इंस्पायरेटरी लिम्ब से डायरेक्ट सर्किट ह्यूमिडिफायर से कनेक्ट किया और एक्सपायरेटरी लिम्ब से डायरेक्ट वेंटिलेटर से कनेक्ट किया। और ये ऐसे होता हुआ एक्सपायरेटरी लिम्ब से और ये इंस्पायरेटरी लिम्ब से होता हुआ ह्यूमिडिफायर से होता हुआ इंस्पायरेटरी लिम्ब में आ जाता है, और ये दोनों सर्किट यहाँ आके जॉइंट हो जाते हैं। और यहाँ हम पेशेंट की ईटी ट्यूब से वेंटिलेटर को कनेक्ट करते हैं, पेशेंट के सर्किट को कनेक्ट करते हैं, और वेंटिलेटर प्रॉपर जो है ब्रीथ देता रहता है। अकॉर्डिंग टू पेशेंट की कंडीशन हम ब्रीथ सेट कर सकते हैं, और जो ब्रीदिंग रेट है वो डिपेंड करता है उसके इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी टाइम पर। जैसे कि हम उसका इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी टाइम सेट करते हैं, उसी हिसाब से पेशेंट जो है ब्रीथ लेता है। यानी 50 ब्रीथ, 30 ब्रीथ, हमने जैसे पेशेंट की ब्रीथ सेट करेंगे तो वेंटिलेटर वैसे ही ब्रीथ देता रहता है। और इसमें फर्दर मोड्स होते हैं जो सिंक्रोनाइज होते हैं, और कुछ एसिंक्रोनी मोड होते हैं जो पेशेंट को सिंक्रोनाइज करते हैं, और कुछ एसिंक्रोनी मोड होते हैं जो प्रेशर कंट्रोल मोड होते हैं। तो वो सब फर्दर मोड्स होते हैं, उनके बारे में हम समझेंगे। तो
कुछ जो कंपोनेंट्स होते हैं वेंटिलेटर के, जो पेशेंट को वेंटिलेटर को चाहिए होते हैं, उसके बिना वेंटिलेटर काम नहीं करेगा। तो उन कंपोनेंट्स के बारे में हम समझ लेते हैं कि वेंटिलेटर को चलाने के लिए हमको किन किन कंपोनेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो इनपुट में हमको वेंटिलेटर को क्या क्या चाहिए, तो वो चीज़ें हम समझ लेते हैं। द कंपोनेंट ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेटर। तो इनपुट में हम समझते हैं वेंटिलेटर को पावर सप्लाई चाहिए। इलेक्ट्रिकल पावर सप्लाईज रिक्वायर्ड टू रन ऑलमोस्ट ऑल की, यानी पेशेंट की जो वेंटिलेटर के जो ऑल कीज हैं उनको कंटिन्यू करने के लिए, उनके फंक्शन को कंटिन्यू करने के लिए उनके जो माइक्रो प्रोसेसर होते हैं, सेंसर्स होते हैं, अलार्म्स होते हैं और डिस्प्ले होती है, उनको सभी को ऑपरेट करने के लिए हमको पावर सप्लाई चाहिए होती है वेंटिलेटर के लिए। और सप्लाई के लिए फिर हमको ऑक्सीजन और एयर का मिक्सचर चाहिए होता है। कंप्रेस्ड ऑक्सीजन और एयर का मिक्सचर हमको चाहिए होता है। तो सप्लाई कंप्रेस्ड एयर, कंप्रेस्ड ऑक्सीजन एट 50 psi यानी पाउंड पर स्क्वायर इंच, यानी 50 psi का हमको ऑक्सीजन का और एयर का जो है मिक्सचर चाहिए होता है वेंटिलेटर में देने के लिए। तो कंप्रेस्ड ऑक्सीजन सप्लाई इज प्रोवाइडेड आइदर बाय द सेंट्रल ऑक्सीजन पाइपलाइन और ऑक्सीजन सिलेंडर। जैसे कि हमने समझा कि जो 50 psi का प्रेशर है उसकी सेंट्रल लाइन है, उससे दे सकते हैं, या फिर डायरेक्टली हम ऑक्सीजन सिलेंडर से भी उसको दे सकते हैं। तो कंप्रेस्ड एयर प्रोवाइडेड आइदर बाय द सेंट्रल लाइन, यानी सेंट्रल लाइन से दे सकते हैं, या फिर हम डायरेक्टली सिलेंडर को वेंटिलेटर से कनेक्ट कर सकते हैं। तो लाइन कंप्रेस्ड एयर पाइपलाइन, स्टैंड अलोन कंप्रेसर। इन सम वेंटिलेटर, यानी कुछ वेंटिलेटर ऐसे हैं जिनमें इंटरनल टरबाइन लगी होती है। इंटरनल टरबाइन एज द इंटरनल एयर सप्लाई, वो इंटरनल एयर सप्लाई पेशेंट को वेंटिलेटर को देते रहते हैं। तो उनमें हमको 2 लाइंस की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ओनली हम उसमें ऑक्सीजन की लाइन ही कनेक्ट करते हैं। उन वेंटिलेटर में जिनमें टरबाइन लगी होती है, जो कंप्रेस एयर को खुद ही ऑटोमेटिकली जनरेट कर लेते हैं 50 psi के प्रेशर पर, तो हम उन वेंटिलेटर में एयर की सप्लाई नहीं देते हैं, उसमें सिर्फ ऑक्सीजन की ही सप्लाई हमको देनी होती है। इन दैट केस स्टैंड अलोन कंप्रेसर और कंप्रेस्ड एयर सेंट्रल सप्लाई और नॉट रिक्वायर्ड। इसमें जो है सेंट्रल कंप्रेस एयर की जो है रिक्वायरमेंट नहीं रहती है। कंट्रोल पैनल, कंट्रोल पैनल समझते हैं। कंट्रोल पैनल में क्या क्या होता है वेंटिलेटर के, तो वेंटिलेटर के कंट्रोल पैनल में क्या होता है, देयर आर मैनी नोब्स, यानी बहुत सारी नोब्स होते हैं, वॉल्यूम्स होते हैं वेंटिलेटर में, जो हम अकॉर्डिंग टू प्रेशर, फ्लो, FiO2 जो सब सेट करते हैं उनको करने के लिए। और स्विचेस होते हैं वेंटिलेटर में जो मैनुअली सेट किए जा सकते हैं। वेंटिलेटर के कुछ पैरामीटर्स होते हैं, वो सेट करने के लिए स्विचेस होते हैं। इन द मोस्ट ऑफ द न्यू वेंटिलेटर, अब जो न्यू वेंटिलेटर हैं, मोस्ट ऑफ द न्यू वेंटिलेटर्स दिस पैरामीटर, यानी ये सारे जो पैरामीटर्स हैं वो सीन होते हैं उसकी डिस्प्ले पर डिजिटली। यानी जो अब नए वेंटिलेटर्स मार्केट में अवेलेबल हैं, हॉस्पिटल्स में अवेलेबल हैं, उनके जो सारे पैरामीटर्स हैं वो अवेलेबल होते हैं उसकी डिस्प्ले पर। यानी उनमें ज़्यादा वॉल्यूम्स, नोब्स, ये सब चीज़ें जो है कम देखने मिलेंगी, वो सारे जो है डिजिटली डिस्प्ले पर हमको सीन होंगे। वेंटिलेटर में सब मोड्स होते हैं, तो वो मोड्स हम समझ लेते हैं कि वेंटिलेटर में क्या क्या सेटिंग्स होती हैं, कुछ मोड्स होते हैं वो समझ लेते हैं। तो मोड्स क्या होते हैं, पेशेंट के मोड्स ऑफ वेंटिलेटर, यानी वेंटिलेटर के जो मोड होते हैं पेशेंट को प्रोवाइड कराने होते हैं हमको। AC मोड हो सकता है, उसमें SIMB, IMB, PCB और PSB। AC यानी असिस्ट कंट्रोल, SIMB सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन, यानी और IMB इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन, PCB प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन, यानी PSB प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। ये सब जो है मोड जो है वेंटिलेटर में देखने मिलेंगे। PIP जो है पैरामीटर हमको देखने मिलेगा, पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर, इसका एब्रीविएशन होता है, फुल फॉर्म होती है। FiO2 हमको पेशेंट की सेट करनी पड़ेगी कि कितनी हमको FiO2 देनी है, 30% देनी है, 40% देनी है। तो FiO2 यानी फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेशन हमको देनी होगी पेशेंट को। पेशेंट का हमको टाइडल वॉल्यूम हमको वेंटिलेटर में सेट करना होता है। टाइडल वॉल्यूम क्या होता है, जैसे ही हमने एक बार ब्रीथ ली और छोड़ी, यानी 1 साइकिल में कितनी पेशेंट ब्रीथ लेता है और छोड़ता है एक साइकिल में। जैसे कि मैंने ब्रीथ ली और छोड़ी, तो 1 साइकिल में जो ब्रीथ पेशेंट इंस्पायर करेगा और एक्सपायर करेगा,
तो वो कहलाएगा उसका टाइडल वॉल्यूम। तो पेशेंट का हमको टाइडल वॉल्यूम हमको सेट करना होता है वेंटिलेटर में। पीप यानी पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर हमको सेट करना होता है वेंटिलेटर में। पीप क्या होता है? पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर, यानी पेशेंट जब ब्रीथ छोड़ेगा तो उसके एंड ऑफ एक्सपायरेशन के टाइम जो लंग्स पे प्रेशर बना रहता है उसे कहते हैं हम पीप, यानी पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर। फ्लो रेट हमको उसमें सेट करना होगा वेंटिलेटर में। इंस्पायरेटरी टाइम और एक्सपायरेटरी टाइम हमको सेट करना पड़ेगा कि कितने टाइम में पेशेंट ब्रीथ को लेगा, इंस्पायर करेगा, और कितने टाइम में ब्रीथ को एक्सपायर करेगा यानी छोड़ेगा। जैसे कि हम सोचते हैं कि हमको 50 का पेशेंट को जो है 50 ब्रीथ पर मिनट देनी है, 50 ब्रीथ पर मिनट देनी है, तो रेस्पिरेटरी रेट हमको उसका 50 रखना है। तो इंस्पायरेटरी टाइम हम 0.40 रखेंगे और एक्सपायरेटरी टाइम जो है 0.80 रखेंगे, तो 50 का ब्रीदिंग रेट जाएगा। तो इस हिसाब से हम जो है रेस्पिरेटरी रेट सेट करेंगे इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी टाइम के हिसाब से। अलार्म समझ लेते हैं। इट इज़ यूज्ड फॉर सेफ्टी अलार्म वेंटिलेटेड पेशेंट। ये जो वेंटिलेटेड पेशेंट होता है उसके लिए ये सेफ्टी अलार्म होते हैं। अपर एंड लोअर लिमिट हम इसमें सेट कर सकते हैं, जैसे कि हमने पीप को सेट किया, जैसे 6 से 7 के बीच में हमने सेट किया, तो 6 से 7 हमने जो लोअर लिमिट हमने 6 रखी और अपर लिमिट हमने 7 रखी। तो लोअर लिमिट अगर 6 से नीचे अगर प्रेशर जाता है पीप का तो अलार्म बोलेगा, और 7 से ऊपर अगर प्रेशर जाता है तो अलार्म बोलेगा। तो ये अपर और लोअर लिमिट्स होती हैं अलार्म्स की। उन अलार्म्स के अकॉर्डिंग ही वेंटिलेटर अलार्म करता है, उन सेटिंग्स के अकॉर्डिंग ही जो है वेंटिलेटर अलार्म करता है। तो डिफरेंट पैरामीटर्स आर सेट मैनुअली। इसी तरह से सारे पैरामीटर जो है सेट किए जाते हैं मैनुअली। साइकिल मैकेनिज्म यानी इट इज़ यूज टर्मिनेट इंस्पायरेटरी फेज, इट मे बी आइदर टाइम साइकिल और फ्लो साइकिल। ये टाइम साइकिल वेंटिलेशन हो सकता है और फ्लो साइकिल वेंटिलेशन हो सकता है। इन द टाइम साइकिल वेंटिलेशन इंस्पायरेशन इज टर्मिनेटेड आफ्टर ए प्रीसेट टाइम। In flow cycle ventilation, inspiration is terminated after a decline in flow at preset level. This usually set 0 से 25% of peak flow। तो ह्यूमिडिफायर समझते हैं हम। तो ह्यूमिडिफायर क्या है, ह्यूमिडिफायर का काम क्या है, ह्यूमिडिफायर कैसे काम करता है? तो ह्यूमिडिफायर एक ऐसी डिवाइस होती है, जैसे कि हमने पेशेंट को ईटी ट्यूब डाल रखी है, तो उसका जो अपर एयरवे होता है, तो अपर एयरवे जो है स्किप हो जाता है, क्योंकि ईटी ट्यूब जो है डायरेक्टली उसके लंग्स में जाके घुसती है और जाती है। तो अगर हम जैसे नॉर्मली हम ब्रीथ लेते हैं तो जो हमारा अपर एयरवे है उसको ब्रीथ को, ऑक्सीजन को मॉइस्चर प्रोवाइड करता है, और अगर हम उसको ईटी डाल देते हैं तो वो जो स्टेप है वो स्किप हो जाता है। तो उसलिए हमको पेशेंट को जो है ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन देनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, और मोस्टली हम न्यूनेट में ह्यूमिडिफाइड ही ऑक्सीजन देते हैं। और अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो पेशेंट के ड्राई ऑक्सीजन से जो है लंग्स जो है डैमेज होंगे, उनके जो कॉम्प्लिकेशंस हैं वो बढ़ेंगे। तो वो हम बिना ह्यूमिडिफायर के हम नहीं देते हैं। तो ड्यूरिंग नॉर्मल ब्रीदिंग यानी नॉर्मल ब्रीदिंग के दौरान अपर एयरवे फंक्शन आर नेचुरल ह्यूमिडिफायर, यानी जो अपर एयरवे होता है हमारा, जैसे कि अपर एयरवे है तो वो हमारा नेचुरल ह्यूमिडिफायर की तरह काम करता है। ड्यूरिंग मैकेनिकल वेंटिलेशन यानी मैकेनिकल वेंटिलेशन के द्वारा एंडोटैकियल ट्यूब बाईपास कर जाती है उस एयरवे को, और द नॉर्मल ह्यूमिडिफाइंग फिल्टरिंग एट द वार्मिंग सिस्टम अपर एयरवे। ये जो एयरवे है अपर एयरवे जो स्किप हो जाता है, इसकी वजह से जो है ऑक्सीजन ह्यूमिडिफाइड नहीं हो पाती है, इसलिए हमको ह्यूमिडिफायर की नीड रहती है। और ये जो ह्यूमिडिफायर है टू प्रिवेंट करता है हाइपोथर्मिया को और ड्राइंग सिक्रेशन को और ड्राइंग एयरवे म्यूकोजा को, यानी जो हमारा एयरवे है उसको ड्राई होने से रोकता है, और लोअर जैसे कि रेस्पिरेट जो लंग्स होते हैं हमारे, वहाँ पे मॉइस्चर एयर जाएगी, और पेशेंट को जो हाइपोथर्मिया से ये प्रिवेंट करता है ह्यूमिडिफायर। इसका जो दूसरा फंक्शन होता है वो फर्स्ट फंक्शन ह्यूमिडिफिकेशन होता है, और दूसरा फंक्शन होता है प्रिवेंट हाइपोथर्मिया, यानी हाइपोथर्मिया से प्रिवेंट करता है। आइडियल ह्यूमिडिफिकेशन शुड बी डिलीवर गैस एट 37 सेल्सियस। ये जो टेम्परेचर हम इसमें मैनुअली सेट करते हैं लगभग 37 सेल्सियस के
लगभग करते हैं। रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है रिलेटिवली उसमें 90 से 100% उसमें ह्यूमिडिटी होती है विदाउट कंडेंसेशन इन द इंस्पायरेटरी लिम्ब और सम कंडेंसेशन इन एक्सपायरेटरी लिम्ब। ह्यूमिडिफायर आर टू टाइप्स। ह्यूमिडिफायर कितने तरह के होते हैं? तो ह्यूमिडिफायर 2 टाइप्स के होते हैं। तो सिंपल ह्यूमिडिफायर और सर्वो कंट्रोल ह्यूमिडिफायर, यानी इनमें हीटेड वायर लगी होती है, उनकी जो वेंटिलेटर के सर्किट्स होते हैं उनकी ट्यूब में, और वेंटिलेटर के जो सर्किट होते हैं उनमें भी हीटेड वायर होती है। तो हीटेड वायर वाले जो ह्यूमिडिफायर हैं वो हीटेड सर्किट के साथ ही कनेक्ट किए जाते हैं। तो इस तरह से ये होते हैं। सिंपल ह्यूमिडिफायर जो होता है, इंस्पायर्ड गैस हीटेड टू पर्टिकुलर टेम्परेचर, यानी इसमें हमने एक पर्टिकुलर टेम्परेचर सेट करके रखा है, जैसे कि 37 हमने उसमें सेट किया तो वो 37 ही सेट रहेगा उसमें। एंड ह्यूमिडिफिकेशन विदाउट सर्वो कंट्रोल, उसमें जो ह्यूमिडिफिकेशन होगा विदाउट सर्वो कंट्रोल होगा उसमें ज़्यादा सेंसर अवेलेबल नहीं होते हैं। जो वेंटिलेटर के जो सर्किट है अगर उसमें ह्यूमिडिटी कम हो जाती है तो वो वेंटिलेटर 37 जो है टेम्परेचर उसका रखेगा, उससे कम ज़्यादा नहीं करेगा, और ज़्यादा भी वहाँ पे ह्यूमिडिफिकेशन हो जाती है तो वो उतना ही करेगा। तो ये इसका काउंटर इंडिकेशन है कि वो ऑटो कंट्रोल नहीं होता, यानी सर्वो कंट्रोल नहीं होता, उसमें सेंसर्स जो है सर्किट में लगाने के लिए अवेलेबल नहीं होते हैं। और जो सर्वो कंट्रोल ह्यूमिडिफायर होते हैं, सर्वो कंट्रोल ह्यूमिडिफायर, इनमें हीटेड वायर्स होती हैं विद द ट्यूबिंग। दिस टाइम मोस्ट ऑफ द ह्यूमिडिफायर आर सर्वो कंट्रोल, यानी आज के टाइम में जो हमको ह्यूमिडिफायर देखने मिलेंगे वो सभी सर्वो कंट्रोल होंगे। और प्रॉक्सिमल एयरवे मेंटेन डिज़ायर्ड गैस डिलीवरी टेम्परेचर, यानी जो उसको डिज़ायर्ड ह्यूमिडिफिकेशन चाहिए होता है ऑक्सीजन के लिए वो प्रॉपर ही प्रोवाइड करते रहेंगे ऑटोमेटिकली। हमको उसमें कोई टेम्परेचर सेट करने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑटो रेगुलेटेड हैं। यूज़ डिस्टिल वाटर, यानी स्टेराइल वाटर ही हमको, डिस्टिल वाटर ही ह्यूमिडिफायर में यूज़ करना है। वाटर इन ह्यूमिडिफायर नॉट नॉर्मल सलाइन, यानी उसमें नॉर्मल सलाइन हमको यूज़ नहीं करनी है। HME फिल्टर समझते हैं। HME फिल्टर यानी हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंजर, इट इज़ द मेड अप ऑफ स्पेशली डिजाइन पेपर सेल्यूलेज और हाइग्रोस्कोपिक कोटिंग ऑफ मैग्नीशियम, कैल्शियम और लिथियम, ये जो कंपोनेंट है होते हैं इनसे ये मिलकर बना होता है, और ये कैप्चर करते हैं, रिटेन करते हैं हीट को और मॉइस्चर को, और पेशेंट एक्सपायर करता है ब्रीथ को तो रिलीज़ करते हैं इनटू द इंस्पायरेटरी। जो इंस्पायर्ड के टाइम अगर जो पेशेंट को अगर जैसे बहुत ज़्यादा मॉइस्चर जा रहा है और बहुत ज़्यादा हीट जा रही है तो उसको प्रिवेंट करने के लिए ये यूज़ किए जाते हैं। और ये न्यूनेट्स में हम मोस्टली यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि हमको न्यूनेट्स के लिए ह्यूमिडिफिकेशन करना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो पेशेंट हाइपोथर्मिया में जा सकता है और ड्राई ऑक्सीजन की वजह से उसका एयरवे डैमेज हो सकता है। तो उसके लिए हमको HME फ़िल्टर न्यूनेट्स में हम यूज़ नहीं करते हैं। सम HME फ़िल्टर are additionally coated with the bacteriostatic substance. These bacteriostatic substance हेल्प करते हैं प्रिवेंशन ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शन और वायरल इन्फेक्शन में, यानी ये प्रिवेंट करते हैं बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन को पेशेंट को लगने से। HME शुड बी डायरेक्टली कनेक्टेड इनटू द ट्रैकियल ट्यूब। ये जो HME फ़िल्टर हैं वो डायरेक्टली कनेक्ट किए जाते हैं वेंटिलेटर की जो ET होती है, सर्किट की जो ET होती है, एंड्रोट्रैकियल ट्यूब, वहीं पे ये प्लेस किए जाते हैं। इट शुड बी चेंज एवरी 24 हॉर्ली, यानी हमको हर 24 घंटे में ये जो HME फ़िल्टर होता है उसको चेंज करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि वो उसमें ब्लॉकेज हो सकती है, तो ये ब्लॉक हो सकता है। नॉट यूजफुल इन न्यूनेट एंड वेरी स्मॉल चिल्ड्रन, यानी न्यूनेट में हम इसको यूज़ नहीं करते हैं और बहुत छोटा बच्चा है तब भी हम उसमें ये HME फ़िल्टर यूज़ नहीं करते हैं। ये रिड्यूस करता है हीट को और मॉइस्चर को, इसकी वजह से ये इट कॉज कर सकता है पेशेंट को हाइपोथर्मिया, यानी न्यूनेट्स में हम यूज़ नहीं करते हैं, नहीं तो ये कॉज करेगा हाइपोथर्मिया, यानी पेशेंट का जो टेम्परेचर है वो कम हो जाएगा। न्यूनेट्स एंड स्मॉल चिल्ड्रंस आर वेरी स्मॉल टाइडल वॉल्यूम, जो न्यूनेट्स होते हैं और छोटे बच्चे होते हैं उनका जो टाइडल वॉल्यूम है बहुत ही कम होता है। इट कॉज रिड्यूस टाइडल वॉल्यूम, ये एक जाली टाइप होता है
और हम इसमें से उनका जो न्यूनेट्स होते हैं उनका जो टाइडल वॉल्यूम है बहुत ही कम अमाउंट में होता है, स्मॉल अमाउंट ऑफ टाइडल वॉल्यूम होता है। तो जब वहाँ से जो एयर पास होगी तो वो उसको रिड्यूस कर देगा, उसका टाइडल वॉल्यूम और कम कर देगा। तो इसलिए हमको वहाँ पे ये HME फ़िल्टर नहीं लगाना है न्यूनेट्स में। तो ब्रीदिंग सर्किट्स हम समझ लेते हैं कि ब्रीदिंग सर्किट हम कैसे सेलेक्ट करेंगे पेशेंट के वेट के अकॉर्डिंग। तो इट इज़ प्रिफरेबल टू यूज़ डिस्पोजेबल ब्रीदिंग सर्किट। हमको हमेशा डिस्पोजेबल ब्रीदिंग सर्किट ही यूज़ करने हैं। रिड्यूस सर्किट्स स्टरलाइज करना है हमको एथिलीन डाइऑक्साइड से। रीयूज सर्किट जो हैं हमको, जैसे कई बार हमने 2 बार यूज़ किया सर्किट को, तो हम स्टरलाइज करेंगे एथिलीन डाइऑक्साइड से, और बाई कुछ जो से हम उसको स्टरलाइज कर सकते हैं। 6 to 8 आवर्स के लिए हम उन जो सर्किट्स होते हैं उनमें डीप करके रखते हैं और फिर हम उसको स्टेरॉइल वाटर से वॉश कर लेते हैं। 6 to 8 आवर के लिए हमको उसमें साइडेक्स जो कंपाउंड होता है उसमें हम उसको डीप करके रखेंगे 6 to 8 आवर। फिर उसको हम निकाल के जो है डिस्टिल वाटर से वॉश करेंगे और सुखा के हम उसको फर्दर यूज़ कर लेते हैं। तो इस तरह से करते हैं। ये एक अच्छा तरीका नहीं है, हमको मोस्टली जो है डिस्पोजेबल सर्किट ही यूज़ करने चाहिए। तो हाउएवर आफ्टर 6 to 8 आवर वॉश विद डिस्टिल वाटर। तो चूज़ हम सर्किट, जैसे कि पेशेंट को हम सर्किट समझते हैं कि वेट के अकॉर्डिंग कैसे देंगे। तो अगर पेशेंट लेस देन 10 kg है, यानी 10 kg से कम का पेशेंट है, तो उसमें न्यूनेटल सर्किट यूज़ करेंगे हम 10 mm वाला। और 10 से 30 kg का अगर पेशेंट है, 10 से 30 kg का है, तो उसमें हम पीडियाट्रिक सर्किट यूज़ करेंगे 15 mm वाला। और अगर मोर देन 30 kg का पेशेंट है तो उसमें हम एडल्ट सर्किट यूज़ करेंगे 22 mm वाला। 22 mm वाला। टाइप्स ऑफ सर्किट समझ लेते हैं। सर्किट भी 2 तरह के होते हैं, नॉन ह्यूमिडिफाइड और ह्यूमिडिफाइड सर्किट। तो नॉन ह्यूमिडिफाइड सर्किट, दीज सर्किट्स विल हैव नो हीटर वायर, इसमें कोई हीटर वायर अवेलेबल नहीं होती है। एनी लिम्स, किसी भी लिम्ब में, इन जो सर्किट होता है उसके इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी लिम्स में, किसी भी लिम्स में जो है हीटेड वायर प्रेजेंट नहीं होती है। और HME फ़िल्टर में भी प्लेस एट द लेवल ऑफ ET ट्यूब। हम HME फ़िल्टर हम प्लेस कर सकते हैं एट द एंड ऑफ ET ट्यूब, यानी ET ट्यूब के जो पास है वहाँ पे हम उसको HME फ़िल्टर को प्लेस कर सकते हैं। हो सकता है अगर हमको करना होता है तो अकॉर्डिंग टू पेशेंट कंडीशन और एज एंड वेट के अकॉर्डिंग। हीटर वायर इज प्रेजेंट ओनली इंस्पायरेटरी लिम्ब, यानी जो ह्यूमिडिफाइड सर्किट होते हैं उनमें जो हीटेड वायर होती है वो ओनली इंस्पायरेटरी लिम्स में प्रेजेंट होती है। और सर्किट विल हैव वाटर ट्रैपर, इसमें एक वाटर ट्रैपर भी देखने मिलेगा हमको एक्सपायरेटरी लिम्ब में। और प्रिवेंट करता है वेपर गोइंग टू वेंटिलेटर, ये जो वाटर चैम्बर होता है ये प्रिवेंट करता है कि जो वेपर है वो वेंटिलेटर में वापस ना जाए, जो भाप है, स्टीम है, ह्यूमिडिफिकेशन है, वो ज़्यादा वेंटिलेटर में ना जाए और उससे वेंटिलेटर ख़राब ना हो। तो ये वाटर ट्रैपर हेल्प करता है उसमें। तो हीटर वायर इज़ प्रेजेंट इन बोथ इंस्पायरेटरी एंड एक्सपायरेटरी लिम्ब, नो वाटर ट्रैप इज़ रिक्वायर्ड। यदि जो वेंटिलेटर का सर्किट है अगर उसके इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी दोनों लिम्स में अगर हीटेड वायर प्रेजेंट है तो हमको उसमें वाटर जो ट्रैपर होता है उसकी ज़रूरत नहीं होती है, उसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। सर्किट्स, दिस सर्किट्स, ए ह्यूमिडिफाइड सर्किट इज़ ऑलवेज प्रेफरेबल, यानी जो ह्यूमिडिफाइड सर्किट्स हैं वो ऑलवेज वही प्रेफर करना चाहिए हमको पेशेंट को। बिना ह्यूमिडिफाइड जो सर्किट्स होते हैं जो न्यूनेट्स में हमको यूज़ नहीं करने चाहिए, क्योंकि वो पेशेंट का जो एयरवे है वो डैमेज करेंगे, टाकिया को डैमेज करेंगे ड्राई ऑक्सीजन की वजह से। तो ये सब सारे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।